हेलो हेलो एवरीवन। राधे राधे, जय कृष्ण। कैसे हैं आप सब? मैं बना रही हूँ रोटी, तंदूरी रोटी। वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये मैंने ले लिया आटा, देखिए। बेलना है, फिर इसमें ये देखिए। देखिए, इसी तरह से मैंने दूसरा भी डाल दिया। अब इसको उल्टा करना है। उल्टा कर देते हैं कढ़ाई को। देखिए, हमारा इस तरह से तैयार हो गया। इस तरह से तंदूरी रोटी बनकर तैयार। देखिए, हमारी इस तरह से तंदूरी रोटी बनकर तैयार, बनकर तैयार। कैसे बनाना है, लाइक करना और शेयर कर लीजिएगा। कल की वीडियो में फिर आपको मिलेंगे। तब तक के लिए बाय।